क्या सच में ब्लैक होल से ओम की आवाज आती है? इस वीडियो के माध्यम से इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। दोस्तों, ब्लैक होल स्पेस में वह जगह है जहाँ पर फिजिक्स के कोई नियम काम नहीं करते। वहाँ पर ना कोई टाइम होता है, ना कोई प्लेस होता है, ना कोई टाइम की वैल्यू होती है, ना कोई प्लेस की वैल्यू होती है। बस होता है तो एक वृत्ताकार अंधेरे में महाग्रेविटी, इतना ताकतवर गुरुत्वाकर्षण कि जो प्रकाश को भी अपने अंदर से बाहर न जाने दे। ब्लैक होल को इस कॉन्सेप्ट से समझ सकते हो, जब आप लाइट को किसी ऑब्जेक्ट पर डालते हो तो उसका एक रिफ्लेक्ट होता है और वो लाइट रिफ्लेक्ट होकर आपकी आंख पर पड़ती है और आपके आंख में उस ऑब्जेक्ट का एक प्रतिबिंब बनता है। और आप जब लाइट डालो और लाइट पलट कर वापस ना आए तो समझ जाइए कि वो स्पेस में एक ब्लैक होल है। दोस्तों, बात करें ब्लैक होल से निकलने वाली ध्वनि की, ये ध्वनि नासा द्वारा रिकॉर्ड की गई है। इस ध्वनि को सुनकर बताइए क्या ओम की आवाज है?